गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आई वेलकम यू इन द ऑनलाइन क्लासेस ऑफ NRPS। हम चैप्टर नंबर 2 पढ़ रहे हैं साउंड ऑफ वोवेल ए। इससे पहले हमने जो साउंड पढ़े थे, मतलब साउंड ए पढ़ा था, उसमें हमने साउंड की जो फोनिक ड्रिल यानी आवाज़ किसकी आ रही थी, एट और एम की। आज हम पढ़ रहे हैं पेज नंबर 6 पे। पहले हम पढ़ेंगे फोनिक ड्रिल एक, यानी एक लास्ट में साउंड आएगा एक का, इसका एक, ओके। एंड सेकेंड हम पढ़ेंगे एंड। क्या पढ़ेंगे, एंड, ओके। तो देखिए मैंने आपके सामने कुछ स्पेलिंग्स लिखी है, जो कुछ तो है एक, ठीक है, और कुछ है एंड की। तो मैं देखती, आपकी बुक में दिया हुआ है पेज नंबर 6 पर। सबसे पहले दिया हुआ है बी। मेरे साथ जब भी स्पेलिंग बुलवाऊँ तो आपको मेरे साथ बोलना है BAKE, बैक। BAKE, बैक। बैक मीन्स क्या होता है, किसी भी चीज़ को पकाना, बैक, ओके। फिर है CAKE, केक। क्या है, CAKE, केक। केक मीन्स आपने केक खाया है, उसी का मीन है यहाँ पे केक। फिर है LAKE, लेक। लेक मीन्स नहर, ठीक है, LAKE, लेक। MAKE, मैक। क्या दिया हुआ है, MAKE, मैक। मैक मीन्स किसी चीज़ को बनाना, मैक। TAKE, टेक। टेक मीन्स लेना, TAKE, टेक। WAKE, वेक। वेक मीन्स उठना, जैसे कि वेकअप बोलते हैं ना, उठ जाओ, वेकअप। सुबह के टाइम पे बोलते हैं ना वॉकअप या वेकअप, ये हुआ वेक, ओके। WAKE, वेक। फिर है SHAKE, शेक। SHAKE, शेक। शेक मीन्स ये, अब शेक का मीन्स मान सकते हो किसी चीज़ को बहुत ज़ोर से हिलाना है, जैसे कि फ्रूट्स वगैरह होते हैं तो हम उन्हें मिक्स करके जूस बनाते हैं, उसे शेक बोलते हैं, तो वो शेक है यहाँ पे, SHAKE, शेक। फिर है स्नैक, SNAKE, स्नैक्स। जो हमारे स्नैक्स होते हैं, जैसे कि हमने चिप्स वगैरह ले ली तो वो किस में आते हैं, स्नैक में, ओके। फिर है एंड से रिलेटेड स्पेलिंग्स, जो जिसके लास्ट में क्या यूज, किसका साउंड आ रहा हो, एंड का। तो देखिए BAND, बैंड, ठीक है। बैंड मीन्स एक म्यूजिक आइटम होगा आपके पास, जैसे कि पिक्चर में दिया गया है ट्रम्पेट, वायलिन, तो ये दिया हुआ है ना, तो ये क्या है, बैंड, BAND, बैंड, ओके। नेक्स्ट स्पेलिंग देखिए HAND, हैंड। हैंड मीन्स हाथ। LAND, लैंड। लैंड मीन्स होती है धरती। SAND, सैंड। सैंड मीन्स धूल, जो मिट्टी होती है वो, सैंड। GRAND, ग्रैंड। ग्रैंड मीन्स बड़ा। फिर है STAND, स्टैंड। स्टैंड मीन्स खड़ा होना एक तरीके से, ठीक है। स्टैंड, स्टैंड से बना है स्टैंड अप, खड़े हो जाओ, तो ये वही स्टैंड है, STAND, स्टैंड यानी खड़ा हुआ। देखिए फिर से स्पीक कीजिए, BAKE, बैक। क्या रहा है, एक, बैक, एक आ रहा है ना। CAKE, कैक, एक। LAKE, लैक। MAKE, मैक। TAKE, टेक। VAKE, वेक। SHAKE, शेक। SNAKE, स्नैक। फिर है एंड, जिसके लास्ट में क्या आ रहा है, एंड। BAND, बैंड। HAND, हैंड। LAND, लैंड। SAND, सैंड। GRAND, ग्रैंड। STAND, स्टैंड, ठीक है। ये हमारी स्पेलिंग्स है और मैंने आपको इनका हिंदी अर्थ भी बता दिया कि इसका मीनिंग क्या होगा। अब मैं इससे रिलेटेड सेंटेंस लिख रही हूँ सामने, आपको उसे क्या करना है, रीड करना है। जैसे कि पहले लिखा हुआ है वैक अप, लिखा हुआ है वैक अप। इट इज 6, इट इज 6, इट इज 6। Go by the lake.
go by the lake। ये आपका एक सेंटेंस या एक पैराग्राफ खत्म हो चुका है। नेक्स्ट है यू बैक अ केक। You bake a cake. Take it. Take it with shake. ओके, अब देखिए यहाँ एक साउंड आ रहा था किसमें, वैक, लैक, बैक, केक, टेक, शेक। ठीक है, अब इसको हम रीड करते हैं अच्छे से। वैक अप, वैक का मैंने कहा था उठना, तो वैक अप यानी उठ जाओ। इट इज़ 6, इट मीन्स होता है वह, यह 6 है, लेकिन यहाँ यूज़ किया गया है कि 6 यानी 6 बज चुके हैं, उठ जाओ। गो बाय द लेक, गो मीन्स जाना, कहाँ पे जाओ, लेक यानी नहर पे। ओके, वेक अप, इट इज़ 6 बज चुके हैं, उठ जाओ। गो बाय द लेक, और कहाँ जाओ, लेक पे यानी नहर पे। यू बैक, बैक मीन्स मैंने क्या कहा था, पकाना। ठीक है, अ केक, तुम क्या पकाओ, एक केक बनाओ। ठीक है, बैक करना, बैक तो क्या बनाना है, केक। टेक इट विथ शेक, और उसे किसके साथ दो, शेक के साथ। मैंने शेक का मीन बताया था आपको, जैसे फ्रूट्स को मिक्स करके शेक बनाया जाता है, एक जूस बनाया जाता है, उसे बोलते हैं शेक, या जोर से हिलाना, शेक करना, किसी चीज़ को जोर से हिलाना। वो किसके साथ दो, शेक के साथ दो। जैसे कि आप बोलते हो ना मिल्क शेक, ठीक है, पाइनएप्पल शेक, तो क्या होता है, क्रीम के साथ उसको मिक्स किया जाता है तो शेक बनता है वो, है ना। तो वो यहाँ उसी शेक का यूज़ लिया गया है। यू बैक अ केक, एक केक पकाओ। टेक इट विथ शेक, और किसके साथ दो, उसे शेक के साथ। तो एक बार फिर से रीड करेंगे। बैक अप, इट इज़ 6, गो बाय द लेक, यू बैक अ केक, टेक इट विथ शेक। ठीक है, ये था एक का सेंटेंस और पैराग्राफ। अब हम करेंगे एंड यूज़, किसको, एंड को। जैसे आपको दिया गया है सेम हैज़ अ बैंड, सेम हैज़ अ बैंड इन हिज हैंड, in his hand, stand on the land। फिर लिखा हुआ है take sand in, take sand in your hand। तो यहाँ देखिए यूज़ हो रहा है एंड का। देखिए बैंड, हैंड, स्टैंड, लैंड, सैंड, हैंड। ओके, तो देखिए सेम हैज़ अ, सेम यहाँ एक लड़के का नाम है, सेम हैज़ अ बैंड, सेम के पास क्या है, एक बैंड है। इन हिज हैंड, सेम के हाथ में, हैंड मीन्स हाथ, एक बैंड है। स्टैंड ऑन द लैंड, स्टैंड मीन्स मैंने बताया था खड़ा होना, स्टैंड जैसे स्टैंड अप बोला जाता है। स्टैंड ऑन अ लैंड, और वो कहाँ खड़ा है, धरती पर खड़ा है। टेक सैंड, सैंड मीन्स धूल या मिट्टी। इन योर हैंड, और अपनी हाथ में क्या लो, मिट्टी लो। देखिए दो अलग अलग पिक्चर से समझाया गया है कि सेम हैज़ अ बैंड इन हिज हैंड,
सेम के हाथ में बैंड है। स्टैंड ऑन द लैंड, और ये लड़का कहाँ खड़ा हुआ है? धरती पर खड़ा हुआ है। टेक सैंड इन योर हैंड, उसने क्या ले रखी है हाथ में? मिट्टी ले रखी है या मिट्टी लो। तो फिर से पढ़ेंगे, सैम हैज़ अ बैंड, सेम हैज़ अ बैंड इन हिज हैंड। स्टैंड ऑन द लैंड, टेक सैंड इन योर हैंड। ओके, तो हमने पूरा सेंटेंस रीड किया, चैप्टर नंबर या पेज नंबर 6 रीड किया। अब आपको होमवर्क में क्या करना है? होमवर्क में आपको जो स्पेलिंग दिखाई दी है ये एक और एंड की, ये आपको अपनी कॉपी में नोट करनी है और बोलते हुए लिखनी है। ठीक है, क्या करनी है? आपको जो स्पेलिंग दी गई है उसे लिखना है। SW है आपका पेज नंबर 6। पेज नंबर 6 पे जो स्पेलिंग्स है, जो मैंने आपको सामने भी लिखवा दी है और आपकी बुक में भी देखिए दी गई है, ये रही, इस तरफ है, यहाँ साइड में है, ये रही और ये रही। ये आपको क्या करनी है? अपनी कॉपी में लिखनी है और इन्हें याद करना है। और उसके बाद में जो आपके बुक में पैराग्राफ जो मैंने रीड करवाए उसे आपको रीड करना है। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।